नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस YouTube चैनल में। जी हाँ, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एसएससी ने सीएचएसएल और सीजीएल के रिजल्ट्स पिछले हफ्ते डिक्लेयर कर दिए। ये वही दो एग्ज़ाम्स हैं जिन पे पिछले 2 साल से काफ़ी कुछ कोर्ट प्रोसीडिंग्स और ये कहें कि डिले चल रहा था। अगर देखा जाए तो ये एग्ज़ाम्स दोनों ही कहीं ना कहीं 1 साल पहले इनका कंप्लीट प्रोसीजर पूरा हो जाना चाहिए था, लेकिन क्योंकि इसमें कोर्ट का इंटरफेयर हुआ, जिन भी कारणों से एक एग्ज़ाम डिले हुआ, तो वो एक साइड में रखने वाली बात है। अब हमें फोकस करना है कि आगे क्या होगा। तो जैसा कि इंफॉर्मेशन मिल पा रही है, किसी इंडिविजुअल ने यहाँ पे आरटीआई फाइल की थी इस रिगार्डिंग कि एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल के जो लास्ट फेज ऑफ एग्ज़ाम्स बचे हैं, जिसमें कि आपका टाइपिंग और डीसेट आता है, वो कब होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बैन के हटने के बाद, जो कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने रिजल्ट्स पर बैन लगाया था, उसके हटने के बाद एसएससी ने काफ़ी तेज़ी से अपना कार्य करते हुए दिखाया है कि किस तरीके से वो अब एग्ज़ाम्स को लेके सीरियस है। तो अभी जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिल रही है, ये आप इन्फॉर्मेशन ये लगा लीजिए, या तो कि आरटीआई इंडिविजुअल ने आरटीआई फाइल करी थी उसके रिस्पॉन्स में मिली है, या फिर जो यहाँ पर टाइपिंग के लिए जो एग्जामिनेशन हॉल बुक किए जाते हैं, एग्जामिनेशन सेंटर्स बुक किए जाते हैं, उन इंडिविजुअल से कांटेक्ट करके ये इन्फॉर्मेशन निकाली गई है कि सीजीएल 2017 की टाइपिंग टेस्ट, जो कि सीपीटी और डीसैट जो अलग अलग होता है, जो लिस्ट में बच्चे फीचर कर रहे हैं, अगर आप डीसैट में फीचर कर रहे हैं तो आपका डीसैट होगा, और अगर आप सीपीटी में फीचर कर रहे हैं तो आपका सीपीटी होगा, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट। तो वो तुरंत एसएससी सीजीएल 2018 के प्रीलिम्स एग्ज़ाम के बाद होने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। जी हाँ, पूरी पूरी संभावनाएं हैं। ये अंदरूनी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल रही है कि सीजीएल 2017 की टाइपिंग और डीसेट ये सीजीएल 2018 के प्रीलिम्स एग्ज़ाम के बाद है। इस बात का अनुमान यहाँ से भी लगाया जा सकता है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये एग्ज़ामिनेशन कैलेंडर है एसएससी का, जो एसएससी की वेबसाइट पे आप आसानी से जिसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आप देख पा रहे होंगे काफ़ी आसानी से कि इसमें डेट्स और वो मेंशन किया गया है कि सीजीएल 2018 का प्रीलिम्स एग्ज़ाम जो है वो कब कंडक्ट होगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे सीजीएल 2018 का जो प्रीलिम्स एग्ज़ाम है, फर्स्ट एग्ज़ाम यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, जो 4 तारीख से शुरू होगा और 19 तारीख को ख़त्म होगा। जी हाँ, 4 तारीख को शुरू होगा और 19 तारीख को ख़त्म होगा ये सीजीएल 2018 का प्रीलिम्स एग्ज़ाम। उसके बाद जो दूसरा एग्ज़ाम एसएससी कंडक्ट कराने जा रही है, वो है एसएससी का सीएचएसएल 2018, जो सीएचएसएल 2018 है। अगर बात की जाए सीएचएसएल 2018 की, वो एग्ज़ाम कब होगा, तो उसके तुरंत नीचे आप देख पा रहे हैं कि अगले महीने से सीएचएसएल 2017 होगा। अब दोनों एग्ज़ाम्स के बीच एसएससी के पास 10 डेज़ का टाइम है। अब आप उम्मीद लगा सकते हैं कि 10 डेज़ में एसएससी ऐसा क्या कर सकती है कि सीजीएल की वो स्किल टेस्ट कंडक्ट करा ले। देखिए, स्किल टेस्ट और डीवी रिलीज़ करने में ऐसा कोई इशू नहीं होगा कि आपको विद इन बिफोर 7 डेज़ ही आपको एडमिट कार्ड इशू करने हैं, या बिफोर 3 डेज़ ही आपको एडमिट कार्ड इशू कर रहे हैं। वो इसलिए किए जाते हैं कि आप सेंटर के साथ कहीं ना कहीं लिंक ना कर ले, और सिक्योरिटी रीजंस की वजह से वो किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे मार्किंग का कोई इम्पोर्टेंस नहीं है। उसके साथ साथ डीवी में आपको आपके रीजनल ऑफिसेज में जाना है, वहाँ पे काफ़ी स्मूथली थिंग्स रहती है। और सबसे बड़ी बात जो यहाँ पे निकल के आ रही है कि इतना 10 दिन में सीजीएल का 2017 का स्किल टेस्ट कैसे कंडक्ट हो पाएगा। तो देखिए, सिर्फ 36,000 स्टूडेंट्स ही हैं, सिर्फ 36,000 स्टूडेंट्स ही हैं जो जिनको स्किल टेस्ट देना है। और अगर टीसीएस की कैपेबिलिटीज़ की बात करें, तो टीसीएस काफ़ी आसानी से ये चीज़ हैंडल कर लेता है, क्योंकि टीसीएस के पास लैब्स हैं, और वो लैब्स हैं जिनमें कि कंप्यूटरों की क्षमता काफ़ी अधिक है एज़ कम्पेयर टू जो पहले सीफी जो कंडक्ट कराती थी टाइपिंग एग्ज़ाम्स। तो
बेसिकली ये वीडियो बनाने का सिर्फ यही एक मोटिव है कि जो स्टूडेंट्स CGL 2018 की तैयारी कर रहे हैं, थोड़ा बहुत ज़रूर न ज़रूर टाइम निकाल के आप टाइपिंग पे भी फोकस कीजिए। देखिए CPT काफ़ी आसान रहता है। DSET में भी आपको 27 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड ही जनरेट करनी होती है, कुछ ज़्यादा नहीं है। बस आपको एक्यूरेसी पे फोकस करना है। लेकिन की पॉइंट उन लोगों के लिए जो CGL 2018 में अपीयर नहीं हो रहे और जिन्होंने CHSL 2017 की लिस्ट में फीचर किया है और वो लोग टाइपिंग में जाना चाहते हैं, उन लोग को टाइपिंग के लिए कॉल आने वाला है। और वो लोग उम्मीद कर रहे हैं कि इस बार CHSL 2017 जो कि काफ़ी डिले हो चुका है ऑलरेडी, उसमें इस बार पार पाले और सरकारी नौकरी प्राप्त करें। तो उन लोगों के लिए एक कहीं ना कहीं अवेकनिंग कॉल है। तो सभी लोग जाग जाओ। और एक बार फिर से मैं बता रहा हूँ कि सभी लोग जाग जाओ और इसके तुरंत बाद ही CHSL की टाइपिंग होनी भी डेफिनेट है। तो उम्मीद कर सकता हूँ कि आप समझ रहे होंगे कि मैं किस ओर इशारा कर रहा हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन ऑलमोस्ट जेन्युइन मिलती है। ये इन्फॉर्मेशन 100% श्योरिटी तो नहीं, 99.9% श्योर डेफिनेटली है। अगर कर भी लोगे तो कोई आपका लॉस नहीं होने वाला। लेकिन जस्ट इमेजिन अ सिचुएशन कि आपको पता भी नहीं चला और आपका एडमिट कार्ड इशू हो गया एंड यू आर कॉल्ड फॉर DV। तो उस बात में आपके लिए बहुत सडन और पैनिक वाली सिचुएशन हो जाएगी। तो ये जस्ट एक अवेकनिंग कॉल है आपके लिए कि आप सभी लोग इस बात पे भी थोड़ा सा ध्यान दें कि आपकी CHSL की टाइपिंग और CGL की टाइपिंग टेंटेटिवली टेंटेटिवली जून 2019 के लास्ट के 10 डेज़ में हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। तो CHSL के स्टूडेंट्स के लिए भी ये कहीं ना कहीं एक ज़रूर अवेकनिंग कॉल रहेगी कि वो लोग भी इस बात पे फोकस करें। जो लोग CGL 2018 की तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी जारी रखें, साथ ही साथ कुछ टाइम ज़रूर टाइपिंग को डिवोट करें, ताकि आप जो लास्ट चांस है, जो लास्ट फेज़ ऑफ एग्ज़ामिनेशन है, उसको आप मिस आउट ना करें किसी भी कारण से। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इसे अपने जो भी फ्रेंड सर्कल है, जो भी SSC से किसी न किसी तरह से रिलेटेड है, CGL के 2017 एग्ज़ाम से, CHSL के 2017 एग्ज़ाम से रिलेटेड है, तो उन्हें ज़रूर इस बारे में बताएं। इस बात की इंफॉर्मेशन की ऑथेंटिसिटी आप क्यू मैथ्स करके एक वेबसाइट है, वहाँ पे भी चेक कर सकते हैं। क्यू मैथ्स वही वेबसाइट है जिन्होंने कि CGL 2017 पे जो कोर्ट स्टे था उसमें काफ़ी स्टूडेंट्स के हक में वो लोग खड़े थे और उन्होंने स्टूडेंट्स को राइट डायरेक्शन शो की और राइट डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटीज़ के बारे में बताया। तो आप उम्मीद कर सकते हैं, डेफिनेटली उम्मीद कर सकते हैं कि उनके द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन का गलत होना काफ़ी कम चांसेस है इस बात के। और अगर इन्फॉर्मेशन की बात की जाए तो एग्ज़ामिनेशन सेंटर्स जहाँ पे कि टाइपिंग कंडक्ट की जाती है, वहाँ से भी ये इन्फॉर्मेशन मिली है कि CGL 2017 की टाइपिंग जस्ट आफ्टर CGL 2018 के प्रीलिम्स एग्ज़ाम के बाद होगी। तो ये बात भी अनुमान लगाई जा रही है कि CHSL 2017 की टाइपिंग भी उसके तुरंत बाद हो सकती है। बेस्ट ऑफ लक फॉर द डे। बने रहिए हमारे साथ लेटेस्ट न्यूज़ और लेटेस्ट अपडेट के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो, डू सब्सक्राइब।